खरगोन जिले के भगवानपुरा क्षेत्र के सतपुड़ा पहाड़ी अंचल में लगातार बारिश के चलते सिरवेल महादेव मंदिर की गुफा के पास प्राकृतिक झरने का रौद्र रूप दिखाई दिया। मंदिर के पास करीब 50 फीट की ऊंचाई से गिरते झरने का अद्भुत दृश्य लोगों को आकर्षित कर रहा है। झरने के मनोहारिक दृश्य का सोशल मीडिया पर वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। प्रसिद्ध सिरवेल महादेव को बहते हुए झरने का मनमोहक रूप आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। बारिश बनी वरदान सिरवेल महादेव का झरना पूरे शबाब पर प्रकृति का ये अद्भुत नजारा दिखाई दे रहा है।